आज दिखावांगे आपको 25 किलो दूध देने वाली भैंस सेकंड टाइम वाली। ऑर्डर देख लो भैंस का, फुल लंबाई जोटी की, बहुत ही हैवी ऑर्डर किया, चक्राएं जैसे। आज भी दूध होगा तो मौका पे 21 किलो 20 किलो 21 किलो कांडा का तोल का तैयार है। बाकी आज दूध निकाल के देखेंगे भाई, कई दिन हो गया दूध निकालने हुए। पानी पे लेके चल, पानी पिला, पानी पिला। फुल लंबाई ऊंचाई की बेजोड़ भारी भरकम